जैसे ही छत पर आता हूँ मैं लिखाता हूँ अपने साथ कुछ फीट और मैं चला जाता हूँ मास्टर केज के अंदर। मास्टर केज के अंदर जाने के बाद बजीज़ का भी खाना खलास हो गया था तो मैं बजीज़ को भी खाना डाल देता हूँ। तो और मैं यहाँ अंदर भी देखता हूँ तो मुझे पता चलता है कि इनका भी खाना खलास हो गया है तो मैं इनको भी कंगनी डाल देता हूँ। बजीज़ को कोतमीर डाल देता हूँ। तोते की भी फीड लिखाया था तो मैं तोते को भी फीड डाल देता हूँ तो तोता भी बहुत शौक से खा रहा था। वीडियो अच्छी लगी तो फॉलो और सब्सक्राइब कर लिया।